हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हैं? आज मैं दिखाने जा रहा हूँ सेल्फ देने के टाइम साउंड आ रहा है, किस लिए आ रहा है, कौन सा चीज़ खराब होने से इस तरह साउंड आता है, उस बारे में मैंने वीडियो बनाने जा रहा हूँ। और आप मेरे चैनल में नया है तो जरूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। आइए शुरू करता हूँ एक एक काम। देखिए साउंड इसका, देखिए इसका साउंड सुनाई दिया, फिर से सुनाने की कोशिश कर रहा हूँ। देखिए साउंड, देखिए साउंड आपको समझ में आया होगा। देखिए इसका, और ये साउंड सिर्फ सेल्फ देने के टाइम आ रहा है, दूसरा टाइम साउंड नहीं आ रहा है। इसलिए मेरे को सेल्फ का साइड, मैग्नेट साइड को खोलना है। पहले मेरे को इंजन ऑयल को ड्रेन करना है। मेरा इंजन ऑयल भी ड्रेन हो गया। देखिए इंजन ऑयल ड्रेन होने के बाद मेरे को मैग्नेट साइड, इस साइड को खोलना है। खोलने के बाद इसका अंदर क्या खराब हुआ वो देखने की कोशिश कर रहा हूँ। ये खुलने का काम हो गया। अभी इसको बाहर की तरफ ले आ रहा हूँ। उसके बाद आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ इसका जो प्रॉब्लम है, एक्चुअल प्रॉब्लम कहाँ से आ रहा है। ये मेरा खुलने का काम हो ही गया। ये खुल गया है। तो सेल्फ देने का टाइम साउंड आ रहा है और दूसरा टाइम साउंड नहीं आ रहा है। देखिए दोस्तों, इस पिनियम के लिए प्रॉब्लम हो रहा है स्टार्ट देने के टाइम। आपको देखने की कोशिश कर रहा हूँ। देखिए अभी थोड़ा ऑयल भी है इसमें, अभी ऑयल को सफ़ाई करके दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। आपको दिखाई दे रहा है ये वाला टूट गया है। इसके लिए सेल्फ देने के टाइम साउंड आ रहा है दोस्तों। और मैंने इसको लेके आया हूँ, अभी इसको नया डालने वाला हूँ। देखिए इस पिनियम का कीमत भी ज़्यादा नहीं है, 274। और इसको पार्ट नंबर भी आपको दिखा रहा हूँ। देखिए ये पार्ट नंबर। अभी इसको अभी देखिए ये वाला को सेट करना है। अभी सेट करके साउंड फिर से सुनने की कोशिश कर रहा हूँ। मेरा नया वाला का अंदर डाला, अंदर डाल के सेट करना है। अभी इसको फिट कर रहा हूँ। देखिए मेरा फिट होने वाला है। दोस्तों सभी को पूरा पर सभी को टाइट कीजिए। आज आपको दिखाया किसके वजह से सेल्फ स्टार्ट देने का टाइम साउंड आता है। सिर्फ स्टार्ट देने का टाइम, वो ज़रूर अच्छा लगा होगा। और अच्छा लगे तो ज़रूर एक लाइक दीजिए। और आज इतना ही बस। ओके बाय दोस्तों।